ली जोंगशेंग का दिया हुआ सबटाइटल मास्टर ने कहा कि जब वेल्डिंग के दौरान क्लैंप तार को पकड़ नहीं पाता है तो आप क्लैंप को काट सकते हैं, तार पर एक कनेक्टर को दबा सकते हैं और फिर इसे मैग्नेटिक वेल्डिंग के लिए मैग्नेट से जोड़ सकते हैं। जैसे ही यह अट्रैक्ट होता है इसे वेल्ड किया जा सकता है। तो मैंने आप लोगों के लिए यह वेल्डिंग एड तैयार किया है। इसे इंस्टॉल करना बहुत आसान है। बस तार कनेक्टर के एक हिस्से को बाहर निकालें और इसे एक साथ मोड़ें, फिर टूल के कनेक्शन पॉइंट पर नट को खोलें और तार को कनेक्ट करें। यह इस्तेमाल के लिए तैयार है। कोई फर्क नहीं पड़ता कि यह कहाँ है, जैसे ही यह अट्रैक्ट होता है आप वेल्ड कर सकते हैं। यह बहुत सुविधाजनक है। अब आपको इस बात की चिंता करने की जरूरत नहीं है कि क्लैंप तार को पकड़ नहीं पाए।